ये देखिए कितना पावरफुल गाड़ी है। देखिए कितना पानी और कितना कादा वाला गड्ढा है जिसमें ढुक के निकल जा रहा है। पीछे पीछे भी उस तरीके से है। ये देखिए ये कौन सा कंपनी का गाड़ी है, आप लोग कमेंट्स में बताइएगा। ये देखिए कितना वज़न लेके किस तरीक़े से चल रहा है। देखिए इसमें सब एक्सल में ताकत है। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। या कौन सा कंपनी का गाड़ी है, सामने वाला तो पता चल गया होगा आपको, लेकिन पीछे वाला बताइएगा कौन सा कंपनी का गाड़ी है। ये देखिए किस तरीक़े से पार हो रहा है। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।